यहाँ पर एक नंबर सीरीज है, लास्ट में क्वेश्चन मार्क की जगह कौन सा नंबर होगा। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए यहाँ पर जो नंबर से इन नंबर्स के अंदर रिलेशन को देखना है। सबसे पहले देखिए 10, उसके बाद 24 है। तो यहाँ पर देखिए 10 मल्टीप्लाइड बाय अगर 3 कर देंगे तो 30 हो जाएगा। यहाँ से हम अगर -6 करेंगे तो 24 हो जाएगा नेक्स्ट नंबर। उसके बाद 24 मल्टीप्लाइड बाय 3 इज इक्वल टू 72 हो जाएगा। -6 इज इक्वल टू 66 हो जाएगा नेक्स्ट नंबर। उसके बाद देखिए 66 मल्टीप्लाइड बाय 3 एंड -6 अगर कर देंगे तो 192 आ जाएगा। उसके बाद 192 मल्टीप्लाइड बाय 3 -6 इज इक्वल टू 570 हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन मार्क की जगह क्या होगा, 570 मल्टीप्लाइड बाय 3 -6, मतलब यहाँ पर 1710 -6 इज इक्वल टू 1704 हो जाएगा क्वेश्चन मार्क की जगह करेक्ट आंसर।